हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ एक ऐसा नुस्खा शेयर करने जा रही हूँ जिससे आपको सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार में तुरंत आराम मिलेगा। तो चलिए इस काढ़े को बनाना शुरू करते हैं। इस काढ़े को बनाने के लिए हम एक बर्तन में ले लेंगे 2 गिलास पानी। ये 1 गिलास और ये 1 गिलास और। इसी के साथ हम इसमें लेंगे आधा चम्मच कुटी हुई काली मिर्च, आधा चम्मच कुटी हुई लौंग का पाउडर, आधा चम्मच दालचीनी पाउडर, आधा चम्मच मैंने ये अदरक को कद्दूकस करके ले लिया था, इसे भी डाल देंगे। इसी के साथ लेंगे आधा चम्मच काला नमक, 1 चुटकी हल्दी पाउडर और काढ़े में उबाल आने देंगे। काढ़े में उबाल आना शुरू हो गया। अब इसमें डाल देंगे हम थोड़ी सी तुलसी के पत्ते, इन्हें मैंने धोकर लिया है। इसी के साथ काढ़े में डाल देंगे 1 टुकड़ा गुड़ का, आप शहद भी ले सकते हैं। और इस काढ़े को हम तब तक पकाएंगे जब तक ये काढ़ा आधा नहीं हो जाता। हमने 2 गिलास पानी लिया था, तो इसे हम 1 गिलास पानी होने तक पकाएंगे। ये काढ़ा हमारे पकते पकते आधा हो चुका है। देखिए 2 गिलास पानी लिए थे और 1 गिलास के करीब ही पानी बचा है। तो अब हम गैस को बंद कर लेते हैं और इस काढ़े को छान लेते हैं। ये मैंने 1 कप लिया है, इसमें इस तरह से ये काढ़ा छान लेंगे और बाकी बचे हुए काढ़े को हम छान कर फ्रिज में रख लेंगे। ये मैंने देखिए आधा गिलास काढ़ा ही लिया है। बस इसी तरह से हमको ये काढ़ा लेना है। इसे बिल्कुल गरम गरम ही पीना है। इसे दिन में 3 बार पिएं और इसके इस्तेमाल से आप देखेंगे आपको अपनी सर्दी, जुकाम, खांसी, बुखार में तुरंत आराम मिलना शुरू हो जाएगा। तो आपको ये काढ़े की रेसिपी कैसे लगी मुझे ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छी लगी हो तो एक लाइक का बटन दबा दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।